यह आदमी मजे से मीठा नारियल पानी पी रहा है, लेकिन पानी खत्म होने पर आदमी गुस्से से तिलमिला उठता है। आदमी अपने बंदर से और ज्यादा नारियल लाने को कहता है। बंदर ट्रक भर के ताजे नारियल ले आता है और आदमी के लिए नारियल का बिस्तर बना देता है। आदमी सब नारियल पी जाता है, लेकिन ज्यादा पीने से आदमी का पेट गड़बड़ा जाता है। फिर बंदर आदमी के लिए बोरी भर के चूर्ण ले आता है। आदमी चूर्ण खाकर फौरन ठीक हो जाता है, लेकिन बंदर रो रहा है क्योंकि लाइक सब्सक्राइब नहीं।